अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सहर और आप देख रहे हैं फूड नीट। नाज़रीन, अगर आपका भी इम्यून सिस्टम कमज़ोर है और आप इसे मज़बूत बनाना चाहते हैं ताकि बदलते मौसमों के साथ होने वाले मसाइल का आसानी से मुकाबला कर सकें, तो ये डिटॉक्स वाटर आपके लिए है। इस डिटॉक्स वाटर को यूज़ करके आप अपना इम्यून सिस्टम बेहतर बना सकते हैं और छोटी छोटी बीमारियों का आसानी से मुकाबला कर सकते हैं। इसके अलावा ये आपको ताकत फराहम करता है, तवानाई फराहम करता है, आपके स्किन को हाइड्रेट रखता है, आपके जिस्म के तमाम फाजिल मादों को निकाल कर बाहर फेंकता है, जिगर, गुर्दों और फेफड़ों को मजबूत बनाता है, जिसकी वजह से आपको सांस लेने के मसाइल का सामना नहीं करना पड़ता। इसके अलावा ये आपका वज़न कम करता है, नींद को खुशगवार बनाता है, ब्लड प्रेशर और शुगर को कंट्रोल करता है, स्किन को हाइड्रेट करता है और आपकी जल्द को चमकदार बनाता है। डिटॉक्स वाटर बनाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक जग में 1.5 लीटर पानी लिया है और अब हम इसमें थोड़े से क्यूकम्बर स्लाइसेस ऐड कर देंगे। क्यूकम्बर स्लाइसेस अपने छिलकों समेत ऐड करने हैं क्योंकि इनके बहुत ज़्यादा हेल्थ बेनिफिट्स हैं। इसके अलावा मैंने थोड़ा सा चुकंदर लिया है और इसको भी मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एक लेमन लिया है, इसको भी मैंने गोल गोल स्लाइसेस में कट कर लिया है। इसके अलावा मैंने एक अदरक का टुकड़ा लिया है, इसे छीलकर छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, वो इसमें ऐड करेंगे। साथ ही मैंने 7 से 8 ग्रीन एप्पल के स्लाइसेस लिए हैं, वो इसमें ऐड करेंगे। थोड़े से मिंट लीव्स जाएंगे। इसके साथ साथ थोड़ा सा मैंने काला नमक लिया है, ये मैंने तकरीबन 2 चुटकी के करीब ऐड कर दिया है। ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो ऐड कर लें वरना स्किप कर दें। इसके अलावा थोड़ी सी खुशबू बढ़ाने के लिए मैंने पान का पत्ता लिया है और इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है, वो भी इसमें ऐड करेंगे। ये भी ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो ऐड कर दें वरना स्किप कर लें। और आखिर में मैंने आधा नींबू का रस ऐड कर दिया है और अब हम सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ये हमारा बहुत ही ज़बरदस्त डिटॉक्स वाटर बनकर तैयार हो चुका है। इसको हम 4 से 5 घंटे के लिए कवर करके रख देंगे ताकि सब चीज़ों का अर्क पानी में अच्छे से चला जाए और आपको इन सब चीज़ों का ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा मिल सके। 4 से 5 घंटे का रेस्ट देंगे और उसके बाद सारा दिन हमने यही पानी यूज़ करना है। जब पानी कम हो जाए तो इसमें और पानी ऐड करते जाएं और इस्तेमाल करते जाएं। दिन में आपने कम से कम 2 जग ज़रूर ख़त्म करने हैं। ये पानी आपको ताकत और तवानाई फ्राहम करेगा, आपका इम्यून सिस्टम बेहतर बनाएगा, जिगर और गुर्दों और फेफड़ों के फाजिल मादों को निकाल कर बाहर फेंकेगा और इनकी कारकर्दगी को बेहतर बनाएगा, ब्लड और शुगर को कंट्रोल करेगा, स्किन को हाइड्रेट करेगा, जल्द को चमकदार बनाएगा और इसके अलावा भी इसके बेशुमार हेल्थ बेनिफिट्स हैं। खुद भी पिएं और घर वालों को भी पिलाएं और अगर आपको कहीं बाहर जाना है तो एक बोतल में पानी भरें और इसे अपने साथ ले जाएं। ज़रूर ट्राई कीजिएगा और हमें ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको हमारी आने वाली तमाम डिफरेंट और यूनिक रेसिपीज़ की वीडियो सबसे पहले मिलती रहे। वीडियो को अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी ज़रूर शेयर करें ताकि वो भी ज़बरदस्त रेसिपी से फ़ायदा उठा सकें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट बहुत ही ज़बरदस्त रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफ़िज़।